बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ शहजादा, आप देख रहे हो जानी बस। दोस्तों आज एक बार फिर आपके लिए एक बड़ी खूबसूरत दो गाय की वीडियो लेकर आया हूँ। खुशाब से डॉक्टर नासिर भाई का नाम है जनाब। पहले नंबर की जो गाय मेरे सामने देख रहे हो, सेकंड टाइमर सुई हुई है और नीचे इसके सेक्स सीमन की बछड़ी है। ये बछड़ी भी बिल्कुल साथ है, आप देख सकते हैं। सेकंड टाइमर गाय दूसरे सुए में सुई हुई जनाब, फ्रेश डिलीवर कल की सुई हुई गाय है और इस वक्त इसके पास 16 से 17 लीटर बोला मौजूद है दोनों टाइमों का जनाब। और बड़ी खूबसूरत जानवर जनाब, खूबसूरत जानवर, छोटे छोटे सींग है। किसी मेरे भाई दोस्त को पसंद आए तो रब्ता कर सकते हैं। सेक्स सीमन के नीचे बछड़ी या फीमेल काफ है और इसकी जो डिमांड भाई कर रहे हैं वो 2,30,000 रुपये है। इसमें भी आप दोस्तों से प्यार मोहब्बत थोड़ा बहुत हो जाएगा। लोकेशन एक बार फिर आपको बताता चलूँ, लोकेशन है खुशाब से, डॉक्टर नासिर भाई का नाम है और खूबसूरत जानवर लेकर आते हैं। देखें जनाब, खिला इसका मैं आपको ऑर्डर दिखाऊँ, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत ऑर्डर है, बड़ा प्यारा खिले के साथ, गारंटी के साथ। सेकंड टाइमर जानवर जनाब, आप आके चेक करके तसल्ली करके ले जा सकते हैं। चलते हैं दूसरे नंबर के जानवर की तरफ। दोस्तों हमारी दूसरे नंबर की गाय फर्स्ट टाइमर है, 4 दांत है मुँह से और अभी सूने में 8 से 10 दिन लेती है। फ्रीजियन का क्रॉस और बड़े खूबसूरत बाड़े रंग की गाय, खूबसूरत ऑर्डर की मालक है। इसका मैं ऑर्डर मैं आपको तसल्ली के साथ दिखाऊँगा। किसी भाई दोस्त को जानवर पसंद आए तो रब्ता ज़रूर करे और आपको ये बड़े नहायत मुनासिब रेट और प्यार मोहब्बत के साथ मिल जाएगा। इस जानवर की जो डिमांड भाई कर रहे हैं वो 2,70,000 रुपये है। फर्स्ट टाइमर, मुंह से 4 दांत और 8 से 10 दिन लेती है सूने में। दोनों ही बड़े खूबसूरत जानवर है। जब लोकेशन खुशाब से है, किसी भाई दोस्त को कोई भी जानवर पसंद आए तो रब्ता ज़रूर करें। देखें बड़ा खूबसूरत ऑर्डर, फर्स्ट टाइमर होकर काले थनों के साथ। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और आगे दोस्तों तक शेयर भी किया करें ताकि कोई और भाई देखे तो वो ख़रीद सके। और अगर आप चैनल पर पहली दफ़ा आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हर नई आने वाली खूबसूरत वीडियो आप दोस्तों तक पहुँच सके और आप अच्छे से अच्छा जानवर खरीद सको। मैं हूँ आतिफ शहजादा, आप देख रहे हो जानी बस। दुआ में याद रखिए, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, खुश रहिए, आपका टाइम ज़ाया किए बगैर जनाब। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।